अब इसकी ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कस करते हैं। सिंस इसका मोस्ट कॉमन कॉज इन्फेक्शन है, तो सबसे पहले ट्रीटमेंट भी कॉज का ही होगा, यानी कि कॉज को ट्रीट करेंगे तो हेमोप्टिसिस भी ऑब्वियसली ट्रीट हो ही जाएगा। तो इन्फेक्शन को ट्रीट करना सबसे इंपॉर्टेंट है और इसलिए मेडिकल ट्रीटमेंट यानी कि एंटीबायोटिक्स ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ द कॉज ही इसका मेन स्टेट ट्रीटमेंट है। इसके अलावा ब्रोंकोस्कोपी जैसे पहले बताया, यानी कैमरा और ट्यूब के द्वारा अंदर जाके जिससे डायग्नोसिस भी हो सकता है, उसी सेम सिटिंग में कई बार ट्रीटमेंट भी टारगेट किया जा सकता है।